कांग्रेस पार्टी के रिसर्च और राहुल गांधी जी उन्होंने एक नेशनल लेवल प्रेस कॉन्फ्रेंस में पेश किया एक घर जिसका 12 बाई 15 घर है उसमें 80 वोट दारिज है और वो भी फेक और उसी तरह से कितने घरों में जीरो जीरो करके हजारों के तादाद में वोट महाराष्ट्र कर्नाटका हरियाणा और अन्य बागों में तो इस तरह से भारतीय जनता पार्टी लोगों के साथ धोखाधड़ी करके और वोट चोरी करके जो भी आज तक चुनाव हुए हैं इलेक्शन कमीशन से मिल करके उन्होंने कुर्सी हासिल करने के लिए ये सारे हथकंडे किए हमारा काम है देश को अवेयर करना देश के वोटरों को अवेयर करना ये सवाल खाली वोट से वंचित रखने तक का नहीं है आप बिहार में देख रहे हो 65 लाख वोटर्स को वोटर लिस्ट से बाहर किया गया जो वोटर पिछले लोकसभा में आठ हैं, उसको आठ महीने के बाद पैंसठ लाख वोटों को बाहर किया जा रहा है और सवाल वोट से बाहर रखने का नहीं सवाल ये है कि ये गरीब गुरबा लोग हैं, पिछले पसमानदे तबकों के लोग हैं और इसके पीछे साजिश है कि जो हमारे स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट के वेलफेयर स्कीम्स हैं राशन की बात है पेंशन की बात है अदर स्टूडेंट्स और एल्डर्स को जो सोशल सिक्योरिटी के तहत में कवर किया जाता है अगर इतने लाखों के तादाद में एक जगह जोड़ा जाता है एक जगह तोड़ा जाता है तो ये सब कुर्सी का खेल वो खेल रहे हैं मगर देश का उत्थान कैसे हो देश की डेवलपमेंट कैसे हो देश की तरक्की कैसे हो इस चीज़ की ओर भाजपा का कोई ध्यान नहीं क्या लगता है भी इसका ही मुद्दा है नेचुरली बात जिस तरह से बिहार में हुआ है और अब उसके बाद में बंगाल का है हम बंगाल की जनता को खबरदार करना चाहते हैं अपने अपने वोट का हिसाब रखो अपने अपने वोटर लिस्ट पर ख्याल रखो गलत वोटर जोड़े न जाए सही वोटर को तोड़ा न जाए इस बात की कंप्लेन कांग्रेस पार्टी अगले पांच महीने बंगाल में स्टेट में भी ऐसा कुछ हो सकता है नेशनल सी बात है जब पिछले स्टेटों में किया और बिहार में खुले आम जिस तरह से खेल खेला जा रहा है ये बंगाल के लोग और बंगाल में हम किसी भी हालत में नहीं होने देंगे देश के किसी भी और स्टेट में आसाम में नहीं होने देंगे बंगाल में नहीं होने देंगे केरला में नहीं होने देंगे वरना ये इसी तरह की गेम करके फिर कल कहते हैं कि हमने चुनाव जीता और देश ने इनको कभी वोट नहीं दिया 2024 में रिजेक्ट किया है ये बैकडोर से सरकार में बैठे हुए हैं और आगे स्टेट इनको ये कैप्चर करना चाहते थे स्टेट्स को हम होचार करेंगे कांग्रेस पार्टी फोर कंट्रोल करेगी जनता को वोट के साथ खिलवाड़ नहीं होने এসআইআর বিরুদ্ধে কংগ্রেসের মিছিল এই মুহূর্তে সরাসরি সেই লাইভ আপডেট আমরা তুলে ধরছি আপনাদের সামনে শিলিগুড়ি বাগাজতিন পার্ক থেকে এই মিছিলটি শুরু হয়ে শহরের রাজপথ দিয়ে শিলিগুড়ি শহরের রাজপথ দিয়ে পৌঁছাবে শিলিগুড়ি মহকুমা শাসক কার্যালয়ের সামনে এই মুহূর্তে সরাসরি সেই লাইভ আপডেট আমরা তুলে ধরছি আপনাদের সামনে কংগ্রেসের প্রতিবাদে আমরা তুলে ধরছি আপনাদের সামনে এবং এস এর প্রতিবাদে এই মুহূর্তে এস আই আর এর প্রতিবাদে এই মুহূর্তে মিছিল মিছিল ধীরে ধীরে এগিয়ে চলছে শিলিগুড়ি বাঘাযতীন পার্ক থেকে বাঘাযতীন পার্ক থেকে শিলিগুড়ির মূল সড়ক ধরে শিলিগুড়ি শহরের মূল সড়ক ধরে শিলিগুড়ি এসডি অফিসে গিয়ে মিছিলটি শেষ হবে উপস্থিত রয়েছে রাজ্য প্রদেশ কংগ্রেসের সভাপতি শুভঙ্কর সরকার থেকে শুরু করে একাধিক কংগ্রেসের একাধিক নেতানেত্রী উত্তরবঙ্গের বিভিন্ন এবং রাজ্যের বিভিন্ন জায়গার বহু নেতানেত্রীরা আজকের এই মিছিল উপস্থিত এই মুহূর্তে বিশাল মিছিল কংগ্রেসের পক্ষ থেকে এসআইআর বিরুদ্ধে এই মিছিল সরাসরি সেই লাইভ আপডেট আমরা তুলে ধরছি আপনাদের সামনেই জানিয়ে রাখা প্রয়োজন কংগ্রেসের রাজ্য নেতৃত্ব থেকে শুরু করে উত্তরবঙ্গের বিভিন্ন জেলার নেতৃত্বরা আজকের এই মিছিলে অংশগ্রহণ করেছেন মিছিলটি শিলিগুড়ি বাগাজতিন পার্ক থেকে শুরু হয়ে কোটমোর সেবক সেবকমোর ইয়ারভিউ মোড় হয়ে শিলিগুড়ি এসডিও অফিসের সামনে মহকুমা শাসক দপ্তরের সামনে কিন্তু মিছুটি শেষ হবে এই মুহূর্তে সরাসরি লাইভ আপডেট আমরা তুলে ধরলাম আপনাদের সামনে শিলিগুড়ি বাগাজতিন পার্ক থেকে এসআইআর বিরুদ্ধে কংগ্রেসের প্রতিবাদ মিছিল সরাসরি সেই লাইভ আপডেট আমরা তুলে ধরলাম আপনাদের সামনে পরবর্তীতে শহরের আরও নানান আপডেট নিয়ে জড়িত থাকবো আমরা ততক্ষণ দেখতে থাকুন খবর সময় চোখ রাখুন খবর সময় বাংলা